नमस्कार, मैं आप सबके लिए पार्ट थ्री करेंट अफेयर्स अक्टूबर महीने का फिर से लेके आया हूँ। सो दिस सेशंस विल बी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर ऑल द कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स, सो प्लीज स्टे ट्यून विद मी टिल द एंड। लेट्स बिगिन। क्वेश्चन वन, व्हेन इज द वर्ल्ड माइग्रेटरी बर्ड डे सेलिब्रेटेड? सो बेसिकली World Migratory Bird Day is celebrated for 2 days, and this year on May 8, 2021 and October 9, 2021, on these 2 days, the World Migratory Bird Day will be celebrated. And here is, therefore, let me tell you about the significance of the day. Every year, the World Migratory Day is officially celebrated twice in a year, which has started in 2006. Okay, and firstly, it was held on the second Saturday of May and again on the second Saturday of October. In 2021, this year, the World Migratory Bird Day falls on May, as I said, on 8 May 2021 and 9 October 2021. So today, the 9th October is the World Migratory Bird Day. And what is, basically, I just asked the on which day it is celebrated, but there are many types of questions that comes, like the theme of the 2021 World Migratory Bird Day. So what is the theme? Then you will have to say, if it is asked in the question in examinations, sing, fly, soar like a bird, right? And what is the significance of the day? If I say that the day is observed to spread awareness for the need to conserve migratory birds and their habitats, the day is recognized by the collaborative partnership among two UN treaties, namely the Convention on Migratory Species, CMS, and African Eurasian Migratory Water Bird Agreement, AIEWA, and the Colorado-based non-profit organization Environment for the Americas. So this organization recognizes the importance of World Migratory Bird Day. Okay, just to aware the people to conserve the birds, and if we destroy their habitats, they will have no place to stay. Therefore, it is the need of the hour to discuss and spread awareness through this day. And when is the World Post Day celebrated? So it is 9 October. Today is the date on which World Post Day is celebrated. And World Post Day is celebrated each year on October 19 globally. So it's not a national, not India or India, USA. So it is the International Day. The purpose of the World Post Day is to create awareness of the role of the postal sector in people's and business everyday lives and its contribution to the social and economic development of the countries. So here also the theme is given. The theme of the 2021 World Post Day is innovate to recover, right? Nowadays, many people, you know, very hesitant to use this postal and all. So they usually, like in old times, post played a very important role because there were no telephones, anything like that. So people were dependent on post delivery and all. So that is why the day is also signifies the importance and the contributions of the postal sector in the development of the country.
So now, what is the history of the post day? So I am just I'm covering with one questions, but different aspect of the question and also the various topics that can cover from this presentations. History of World Post Day. The World Post Day is celebrated each year on 9th October, as I said, the anniversary of the establishment of Universal Postal Union. So Universal Postal Union is there on this anniversary. It is celebrated globally, and it was declared World Post Day by the UPU Congress held in Tokyo, Japan in 1969. Since then, tab se kya ho raha hai? Countries across the world participate annually in the celebration. Post in many countries use the event to introduce and promote the postal products and services. In India also, there are many postal products. Okay. We can do RD, and also there are few things come up, like even the postal sector in India is also giving insurance, buying insurance, car insurance, right? So there are many products coming up these days. So on this day also, different countries use this occasion to promote and produce different postal products and the services to the people. And what are some important takeaway for all competing exams? Let me tell you, as I said, this Universal Postal Union was formed in 1874. So here is given, where is the headquarters? It is in Switzerland, Bern. And Director General is Masahiko Mitoki, right? And who is the founder of Universal Postal Union? Is Heinrich von Stephan. And it is founded, of course, today is the day, 9 October 1874. So under which initiative the Buddhist circuit train fam tour was organized by Ministry of Tourism's Government of India recently? So it is under Dekho Apna Desh. आप लोगों तो बहुत देखा होगा कि ये तो लास्ट ईयर को इनिशिएट किया गया था मोदी सरकार ने. सो देखो अपना देश, आप लोग इस इनिशिएटिव को कर रहे हो क्या? आप जरा कमेंट में बताएगा. किसी ने अगर इस देखो अपना देश के अंडर में कोई आप लोग घूमने गया तो इस कमेंट में बताएगा. देखो अपना देश. The Union Minister of State for Tourism, Ajay Bhatt, has flagged off the Buddhist Circuit Train Fam Tour, right? From Safdarjung Railway Station, part of Delhi Suburban Railways. Ministry of Tourism, in association with the Indian Railway Catering and Tourism Corporations, IRCTC, has organized the Buddhist Circuit Fam Friend Fam Tour as part of the Union Government's Dekho Apna Desh initiative, right? So the tour will cover the visit of prominent Buddhist sites. Buddhist site, jitna bhi jagah hai pilgrimage site, usko dikha jayega is tour ke madhyam se. And conferences, various conferences will be held at Bodh Gaya and Varanasi. The event is likely to be attended by around 125 delegates, including tour operators, hoteliers, media, and officials of the Ministry of Tourism and state governments, right? If it is in Bihar, Bodh Gaya is in Bihar, right? So state government will also take part in all of this. So what is Dekho Apna Desh? Let me tell you what it is. Dekho Apna Desh is ko actually tourism sector ko boost karne ke liye, usko thoda pragati aur प्रमोट करने के लिए मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ने देखो अपना देश कैंपेन स्टार्ट किया था लास्ट ईयर को. सो दिस तो ये देखो अपना देश इनिशिएटिव जो है, एंड वी सेड दैट इफ यू विजिट 15 डेस्टिनेशन इन योर कंट्री एंड सबमिट द फोटोज
on the department website, I mean this Ministry of Tourism department, if you upload the photos, okay? So this is an initiative. People visit the 15 destinations and they upload. Usually we take so many photos when we visit to a particular place and we click so many photos, and also we can upload that photo to the department's website, right? And according to the Dekho Apna This Please campaign, avid travelers who are able to visit at least 15 tourist destinations spread across different parts of the country by the year 2022 will be given an exciting prize, which might include tour packages and tickets to exotic places. So what it says, Dekho Apna This initiative ye bolta hai ki aap log agar kahi jagah pe 15 aisa matlab tourist destination hai jisme aap log ghum ke aake fir photo upload kar denge, to by 2002, okay, next year, which means next year ke under mein agar aap log itne ghum liya hoga aur aap log photo usko upload kar diye honge, to government will give you an exciting prize. It may also give you the packages or visit somewhere, exotic places, right? So yeah, do it yourself. The initiative had been adopted by the tourism department or tourism ministry after Prime Minister Narendra Modi in his independent day address had exhorted people to visit domestic tourism destination in addition to their foreign excursion. So apna desh dekho, इसमें ये पता चलता है कि हम लोग ऐसा जगह है पूरे भारत में जिसको हम लोग देखा ही नहीं, और हम लोग जाते हैं कि फॉरेन देश में घूमने के लिए, ठीक है? तो मोदी गवर्नमेंट ने एक इनिशिएटिव लिया है कि अपना देश में भी आप लोग घूम के देखिए और जानिए क्या क्या चीजें है, एंड दिस इनिशिएटिव विल डेफिनेटली बूस्ट द tourism sector and economy of the local area. And also what the apna desh please campaign mein kya hota hai ki aap government ka website mein jaake aap usko usme jaake ek please lena padta hai, support lena padta hai, agar ye main simple bhasha mein bole ki support lena padta hai, usme aap website mein jaake aap aapka phone number, naam, mobile number ye sab deke aap usme le sakte hai, jaise ki maine bhi kiya hu, aap log ye dekh sakte ho. This is what Dekho Apna Desh ka certificate hai. Maine please kiya ki I resolved that I shall dedicate myself to witness India's amazing diversity and realize the mission of Ek Bharat Shrestha Bharat by visiting at least 15 tourist place of my incredible India by 2022, and shall inspire others also to do so, right? So maine ghumne jaunga maybe, or let's see whether I can make it happen or not, okay? So आप लोग भी वेबसाइट पे जाके ये प्लीज ले सकते हो. तो according to Henley Passport Index 2021, what is the rank of India? India का rank, इसका report के मुताबिक India का rank कितना रहा? And it is rank 6. और इसका क्या है? India's ranks has slipped by 6 places from last year to 90 on the Henley Passport Index 2021. इंडिया का जो रैंक थे पहले लास्ट ईयर तक 90 तक था, बट इस साल 2021 का रिपोर्ट के मुताबिक इंडिया 6 में है, ठीक है? एंड जो टॉप 5 कंट्रीज इस रिपोर्ट का इंडेक्स के मुताबिक, जापान रहा, सिंगापुर, और रैंक 2 जर्मनी, कोरिया, और सबसे बुरा करने वाला अफगानिस्तान, इराक, सीरिया, पाकिस्तान, येमेन. इन देश में जो रिपोर्ट ने बता रहा है कि मतलब पासपोर्ट जो इशू करता है उसका बहुत कम है, या लोग उसमें जाना नहीं चाहते हैं, ठीक है? सो मैं आपको बताता हूं कि न्यू टाइगर रिजर्व इन छत्तीसगढ़ में क्या हुआ है. तो किसने अप्रूव किया था? नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी एनटीसीए अप्रूव छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट्स प्रपोजल टू डिक्लेयर कंबाइंड एरियाज ऑफ गुरु घासीदास नेशनल पार्क एंड टामुर पिंगला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी एज ए टाइगर रिजर्व. इन दोनों को मिला के
एक टाइगर रिजर्व बनाया जा रहा है, ठीक है। तो इसी को कुल मिला के छत्तीसगढ़ में अब 4 टाइगर रिजर्व हो गया, जैसे कि आपका है उदंती उदंती सीता नदी, अचानकमार एंड इंद्रावती रिजर्व्स। तो दीज आर द टाइगर रिजर्व्स इन छत्तीसगढ़। तो कुल मिला के अभी 4 हो गया टाइगर रिजर्व फॉरेस्ट। तो आपको अगर इस क्वेश्चन में आएगा कि रिसेंटली कौन सा स्टेट में एक न्यू टाइगर रिजर्व हुआ है, तो आप लोग इसको आसानी से बता पाएंगे। टर्निंग गुरु गसिडस एनपी इनटू टाइगर रिजर्व इज एन इम्पोर्टेंट बिकॉज क्यों इम्पोर्टेंट बिकॉज इट प्रोवाइड्स ए कॉरिडोर फॉर टाइगर्स टू मूव बिटवीन बंधवगढ़ एमपी एंड पलामाऊ झारखंड। इस दोनों में मतलब जो कॉरिडोर है, ये लोग जो आना जाना करते हैं इसमें घूमते हैं पूरा, तो इसलिए उसको इम्पोर्टेंस माना गया, तो इसको अभी कंबाइन किया जाएगा। एंड शवमित्व जो एक ये था सर्वे था गवर्नमेंट ने, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अंडर प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी, उसको क्या है डिस्ट्रीब्यूटेड ई प्रॉपर्टी कर्स टू द बेनिफिशियरीज अंडर स्वामित्व। स्वामित्व क्या है एक्चुअली, वो एक ड्रोन के जरिए उसको पूरा सर्वे कर देता है, जैसे कि मेरा एक जमीन है, मेरा कहाँ कहाँ पे जमीन है, मेरा घर किधर है, पूरा जमीन को सर्वे करा के वो मुझे एक प्रॉपर्टी दिया जाता है। तो इसको इसलिए क्या है कि ट्रांसपेरेंसी को मेंटेन करने के लिए, क्योंकि यह ज्यादा से ज्यादा गाँव में जब ये एमजिनरे का काम होता है, और हर साल जो एमजिनरे का एक्ट के तहत ग्राम पंचायत डेवलपमेंट प्लान बनाया जाता है, जो कि इस साल का 2022-23 का जो सेशन है नेक्स्ट ईयर का, तो इसका 2 अक्टूबर से लेकर 31 जनवरी 2022, इसी बीच में ये नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर का ग्राम पंचायत डेवलपमेंट प्लान बनाया जा रहा है। तो इसको अभी बहुत सारे स्टेट में इसको अभी यूज किया जाएगा, एक ड्रोन के हिसाब से उसको पूरा सर्वे किया जाएगा और देखा जाए, ताकि इसमें ट्रांसपेरेंसी ऐसे लाएगा कि बहुत सारे बेनिफिशियरी ऐसा होता है कि मेरा उधर जमीन है तो बहुत सारे स्कीम ले लेते हैं, तो बाद में दिखा जाता है कि उसका कुछ ऐसे जगह जमीन ही नहीं है, कुछ जगह ही नहीं है, कोई रिसोर्सेस नहीं रहा। तो इस तरह करके जो गवर्नमेंट ने इसको एक अच्छा इनिशिएटिव लेके वो स्वामित्व का एक ये बनाया। तो उसका फुल फॉर्म है सर्वे ऑफ विलेजेस एंड मैपिंग विद इम्प्रोवाइज टेक्नोलॉजी इन विलेज एरिया स्कीम, ठीक है। सो द ऑब्जेक्टिव्स ऑफ स्वामित्व इंक्लूड इनेबलिंग एफिशिएंट रूरल प्लानिंग, प्लानिंग में बहुत हेल्प करेगा, एड इन प्रिपरेशन ऑफ क्वालिटी ग्राम पंचायत डेवलपमेंट प्लान्स, प्रॉपर्टी कार्ड एज टूल फॉर अवेलिंग बैंक लोन्स। तो बैंक्स में भी, बैंक भी क्या होता है कि बहुत सारे लोग बोलते हैं कि ये मेरा जमीन है वो मेरा जमीन है, बट इस सर्वे के जरिए एक यू विल बी गेटिंग एन ऑथेंटिक प्रॉपर्टी कार्ड्स एंड दिस विल बी हेल्पफुल फॉर गेटिंग एनी लोन्स फ्रॉम बैंक्स। और ये है, और नेक्स्ट है ओडिशा फ्रेम्स पॉलिसी फॉर गिविंग इक्वल अपॉर्चुनिटी ट्रांसजेंडर। तो ओडिशा ने भी एक ट्रांसजेंडर को एक जेंडर इक्वलिटी या जेंडर इक्वल अपॉर्चुनिटी देने के लिए उसने भी एक एक्ट पास किया, जिनका सॉरी पॉलिसी पास किया, एक कानून के तहत जिनका नाम है ट्रांसजेंडर पर्सन प्रोटेक्शन ऑफ राइट्स एक्ट 2019 इज सेट एंड रूल्स फ्रेम अंडर द एक्ट। द पॉलिसी एम्स टू प्रोवाइड इक्वल एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज, ताकि उन लोगों को डिस्क्रिमिनेशन ना हो इन टर्म्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट, एंड टू एंश्योर दैट वर्क एनवायरमेंट इज फ्री फ्रॉम एनी डिस्क्रिमिनेशन अगेंस्ट एनी ट्रांसजेंडर। तो इसका ये एक मोटिव था। इट स्टिपुलेट्स द डिजिग्नेशन ऑफ एन ऑफिसर एज कंप्लेंट ऑफिसर फॉर रिड्रेसल्स ऑफ ग्रीवेंसेस एंड ग्रीवेंसेस ऑफ ट्रांसजेंडर। अगर कोई भी ट्रांसजेंडर एक डिस्क्रिमिनेशन फेस किया कहीं पे भी, तो दैट पर्टिकुलर पर्सन हैज राइट टू गेट रिड्रेस, राइट टू गेट देयर जस्टिस फ्रॉम द कंप्लेंट ऑफिसर, सो दे कैन कंप्लेन
Okay, so ensure that there should not be any discriminations. And recently, it is very important news that World Health Organization recommends world first anti-malaria vaccines. So what is the what is the name of that vaccine? RTS, okay? RTSS or mosquito malaria vaccines among children in sub-Saharan African. Actually, recently kya hua ki Africa mein bohut sara lagbhag 260,000 children malaria ke wajah se mar gaya. To isliye isme ek vaccines ka ye laya gaya. Malaria is caused by parasites that are transmitted to people through bites of infected female Anopheles mosquitoes. To uska past parasite species hai jo ki aadmi ko malaria hota hai. To iska wo diya gaya. Phir aapko agar batau to according to World Malaria Report 2020, uske mutabik India jo hai thora kam hua hai. उसका जो रिपोर्ट में आया है कि कम केसेस हुआ है पूरा साउथ एशियन एरिया में इंडिया का कम रिपोर्ट्स आया लेकिन 88% ऑफ मलेरिया केसेस एंड 86% ऑफ मलेरिया डेथ्स इन एसईए साउथ ईस्ट एशिया का 2019 में हुआ था ठीक है World Health Organization report also mentioned high anti-malaria drug resistance in Tripura, Arunachal Pradesh and Mizoram. In sab mein matlab bahut anti-malaria drug resistance hai. Basically, northeast state of Tripura, Arunachal Pradesh and Mizoram. So, iska initiatives ke tahat kya ho sakta hai ki Indian government ne bhi kya initiative liya hai. Unhone India government ne national framework for मलेरिया एलिमिनेशन इन इंडिया 2016 एंड 2020 इसी बीच में जो एक इनिशिएटिव लिया है इंडियन गवर्नमेंट ने ताकि पूरा कैसे मलेरिया को एलिमिनेट किया जाएगा इंडिया से उसका पूरा स्ट्रेटजी इसमें लिखा हुआ है और साथ साथ में क्या है नेशनल स्ट्रेटजिक प्लान फॉर मलेरिया एलिमिनेशन इसका 2017 to 2022 नेक्स्ट ईयर तक उसका है इसको भी इनिशिएटिव लिया गया है ठीक है और अगर बताऊं तो इसका बहुत सारा सिम्टम्स होता है जैसे कि फीवर होता है हेडेक होता है मसल पेन देन साइकल्स ऑफ चिल्स ठीक है फीवर एंड स्वेटिंग इन सारे चीजें होता है ये मलेरिया में तो अगर कुछ अगर बताऊंगा तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का प्रेसिडेंट कौन है टेड्रोस अदानोम और इसका हेडक्वार्टर है जेनेवा में स्विट्जरलैंड और 1948 7 अप्रैल को WHO को फॉर्म किया गया तो आइए मैं और कुछ बता देता हूँ कि बुक्स एंड ऑथर्स कौन कौन है कुछ रिसेंटली जो लॉन्च किया गया किताबें तो मैं उसको थोड़ा आप लोगों को शॉर्टली बता देता हूँ तो ए नोवेल टाइटल क्रॉनिकल्स फ्रॉम द लैंड ऑफ हैप्पीएस्ट पीपल ऑन अर्थ इसको किसने लिखा है वोले सोइंका इनका नाम है ये अफ्रीका से है सॉरी नाइजीरिया से है ठीक है तो ये एक बहुत फेमस नॉवेलिस्ट पोएट एसेस्ट है तो इनका नॉवेल क्या है इस जो नॉवेल लिखा है उसने पूरा जो Through this, it is a very critically written against this political and social corruption. So, it's about critics. What is it? It's not. It is a fiction, but it reflects the existing political and social corruptions. So, what the book says, it is. A stirring call to arms against the abuse of power from one of our fiercest political activists who also happened to be global literary giants. तो इसने ये लिखा literary giants कौन है ये वेले सोइंका है तो इस किताब के जरिए उसने बोलता है कि हमारा जो power abuse हो रहा है उसको कैसे हम लोग fight करें so this is a tools इसमें पूरा बहुत सारे दिया हुआ है आप लोग भी पढ़ सकते हो
जिसमें लिखा है कि कैसे हम लोग ये एब्यूज ऑफ पावर को रुका सकता है। तो इट क्रिटिकली रिटन अबाउट द सोशल एंड पॉलिटिकल करप्शन। सो अनदर बुक इज द बैटल ऑफ रेजंगला, इसको कुलप्रीत यादव ने लिखा है, जो कि एक्स नेवल ऑफिसर था। दिस इज द पोस्टर, दिस इज द बुक कवर। एंड व्हाट दिस बुक टेल्स अबाउट, द बुक टेल्स अबाउट द स्टोरी ऑफ 120 सोल्जर्स who some of them laid their life to fight against 5,000 strong Chinese military troops in 1962 Indo-China war, preventing a possible occupation of entire Ladakh region। इन लोगों ने अपना जीवन को परवाह ना करके 5,000 चाइनीज सैनिकों से इन लोगों ने लड़ने का हिम्मत रखा। एडवाइस क्या होता है कि पूरा लद्दाख जो रीजन है उसको पूरा ऑक्यूपाई किया जाता होता। तो ये किताब क्या बोलता है कि पूरा हीरोइक विक्ट्री जो है इंडियन आर्मी का, तो इस किताब उसी बैटल के बारे में लिखा हुआ है, ठीक है। और वो बैटल कहाँ हुआ, लेजंगला में, ठीक है। कुलप्रीत यादव who has authored several books in diverse genres including espionage, true crime, romance and also won the best fiction writer award for Murder in Pahargans। इसी किताब इस फिक्शन के वजह से उसको प्राइज बेस्ट फिक्शन राइटर के नाम से उसने एक गुड़गांव लिटरेरी फेस्टिवल में भी उसको बहुत सारा ये मिला प्राइज ये अवार्ड मिला। तो अगर मैं बताऊं सम इम्पोर्टेंट फैक्ट्स अबाउट द 1962 इंडो चाइना वॉर, तो इसका हुआ था अक्टूबर नवंबर 1962 के बीच में बिटवीन इंडिया एंड चाइना, ठीक है। रीजन क्या था, ए डिस्प्यूटेड हिमालयन बॉर्डर, ये बॉर्डर के वजह से है। एंड चाइना इज कंसिडर एज द मोस्ट एग्रेसिव, यू नो, एग्रेसिव कंट्री टू ऑक्यूपाई अदर लैंड्स इलीगली। सो इसलिए उसका ये हुआ। तो मेन लोकेशन क्या था, अक्षय सिंह का जो बॉर्डर एरिया है उसको एक चिन्हने का भी मतलब ऑक्यूपाई करने का कोशिश था। एंड वर्क ऑफ वॉर सेकेंड 21 नवंबर 1962 में हुआ था। और बाद में क्या हुआ, इस व्हाट इज द आउटकम ऑफ दिस इंडो चाइना वॉर 1962, इट इज एन एलएसी, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, इट्स नॉट एलओसी, इट्स एलएसी, ओके, दिस इज द आउटकम। अनदर बुक इज द थ्री कंस एंड द इमर्जेंस ऑफ न्यू इंडिया, रिटन बाय कावेरी बमजाई। तो थ्री कंस, हु आर दोस इंडिया में कौन कौन हो सकता है, आप लोग तो जानते ही होंगे, आप बहुत सारे मूवी देखते हैं। सो दिस आर द थ्री कंस, सलमान खान, आमिर खान, शाहरुख खान, ओके। इस किताब में क्या हुआ लिखा है कि जो एक कावेरी बमजाई ने जो है उसने एक बहुत सीनियर जर्नलिस्ट है, तो इन लोगों का जर्नी के बारे में लिखा हुआ है। और इसमें यह भी लिखा है कि ये किताब जो है, या कोई भी अर्थ, जो हम लोग आर्टिस्ट है जितना लोग हमारे, तो वो लोग इस हमारे सोशल एंड पॉलिटिकल चीजों को लेके भी बहुत सारा कंट्रीब्यूशन करते हैं हमारा पीस मेंटेनेंस में या एक सोशल मैसेज देने में। तो आर्ट हैज आल्सो अ सिग्निफिकेंट कंट्रीब्यूशन इन इंडियाज डेवलपमेंट। तो और एक किताब है जंगलनामा का, ये अमिताभ घोष ने लिखा है, ठीक है। तो ये एक ऑडियो बुक है। और जंगलनामा रिमाइंड्स द वंडर ऑफ सुंदरवन थ्रू इट्स पोएट्री एकॉम्पैनीड बाय स्टनिंग आर्टवर्क बाय रिनाउंड आर्टिस्ट सलमान ठाकुर। तो इस किताब के जरिए हमारा सुंदरवन जो है वेस्ट बंगाल में, तो इसका एक सुंदरता को भी इसमें दिखाया गया है।
तो आप लोग इसमें भी देख सकते हो, सुन सकते हो. अनदर बुक इज साइनिंग सिक यूथ ऑफ इंडिया रिटन बाय डॉक्टर प्रबलिन सिंह. तो डॉक्टर सिंह इज एन एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर ऑफ पंजाब यूनिवर्सिटी पटियाला का है. तो ये किताब ने राजनाथ सिंह ने ये किया है, रिलीज किया है. और इसमें जो है, इस किताब को तेग बहादुर जो नौवे गुरु ऑफ सिख था, सिख गुरु है, उसके बर्थ एनिवर्सरी में ही दिया गया है. तो इसमें बहुत सारा जो सिख यूथ है जिन्होंने मतलब इंडिया में बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस किया है डिफरेंट फील्ड में, तो अराउंड 100 ऐसे यूथ है जो कि मतलब बहुत एग्जेम्पलरी वर्क किया इन एवरी फील्ड्स. तो उनका स्टोरीज को इसमें शामिल किया गया और इसी किताब के जरिए बहुत सारा मोटिवेशनल एंड इंस्पिरेशनल स्टोरीज कैन बी फाउंड थ्रू दिस बुक. सो आई होप यू ऑल कैन रीड. नेक्स्ट इज द ह्यूमन राइट्स एंड टेररिज्म इन इंडिया वॉज रिटन बाय स्वामी सुब्रमण्यम स्वामी, बीजेपी का एमपी है वो, ठीक है. तो इसका क्या है, द बुक ट्रेसेस हाउ द कॉम्बैटिंग ऑफ टेररिज्म कैन बी हार्मोनाइज्ड विद ह्यूमन एंड फंडामेंटल राइट्स विद इन रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस दैट आर परमिटेड बाय द कॉन्स्टिट्यूशन एंड अपहेल्ड बाय सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया. तो रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन क्या है, ऐसे कॉन्स्टिट्यूशन ने बहुत सारा हम लोग को फंडामेंटल राइट्स दिया है, बट नॉट ऑल फंडामेंटल राइट्स आर अब्सोल्यूट, देयर आर सम रेस्ट्रिक्शन. हम लोग फ्रीडम ऑफ स्पीच है बोल के ये नहीं बोल सकते हमारा पूरा श्रेष्ठ भारत को हम लोग गाली दे और उसको मतलब ये करें. वी हैव द फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन वेयर वी कैन एक्सप्रेस आवर व्यूज फॉर द वेलफेयर ऑफ आवर कंट्री एंड ऑल्सो फॉर द इनिशिएटिव्स टूवर्ड सोशल वेलफेयर एंड अदर वेरियस पॉलिसीज दैट इज फॉर द कम्युनिटी और द नेशन एज ए होल. तो उसी में हम लोग व्यूज देना ये करना है, बट हमारा जो व्यूज है बहुत सारा रेस्ट्रिक्शन है, जैसे कि हमारा नेशनल इमरजेंसी हो, ऐसे कुछ इमरजेंसी हो, तो इसी टाइम में हम लोग हमारा फ्रीडम ऑफ स्पीच उसको कर्टेल किया जाता है. सो इस किताब के जरिए में बोलता है कि हम लोग टेररिज्म को कैसे उसको हार्मोनाइज वे कर सकते हैं, इंक्लूडिंग फंडामेंटल राइट्स, ठीक है, ह्यूमन एंड फंडामेंटल राइट्स जो कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन संविधान ने दिया है और उसको संविधान में क्या लिखा है और उसको फिर जांच करने के लिए फिर हमारा सुप्रीम कोर्ट है. तो इसी के बीच के में अगर हम लोग कैसे टेररिज्म को काउंटर किया जाएगा, सो द बुक टॉक्स ऑल अबाउट दिस. तो ए रूट लाइफ द मेमोइर, इसने एक जर्नलिस्ट ने लिखा है वीर संघवी ने. तो इस किताब के जरिए उसने he tried to express his views and experiences of most eventful careers in Indian journalism. कि उसका पर्सनल लाइफ कैसा था, उसका स्टोरीज और सेलिब्रिटीज के लोगों के साथ, पॉलिटिशियन लोगों के साथ, बिजनेस मेडलमैन के साथ, तो इन लोगों से उसका कैसा एक्सपीरियंस था, उसी पूरा जर्नी को इन्होंने लिखा है. एंड अनदर बुक इज ऑपरेशन कुकरी ऑथर बाई मेजर जनरल राजपाल पुनिया एंड मिसेस दामिनी पुनिया, इन दोनों ने लिखा है. तो ये किताब जो बोलता है, ये किताब हाईलाइट करता है इंडिया इंडियन आर्मी सक्सेसफुल रेस्क्यू मिशन इन साइरा लोन एज पार्ट ऑफ यूनाइटेड नेशन कीप पीस कीपिंग मिशन के, जब इंडिया ने उसको ये किया था मिशन में इंडिया भी गया था, तो उसमें कैसे सक्सेसफुल रहा, इसी को ही इस किताब के जरिए उसको डिपिक्ट किया जा रहा है. तो आप लोग अगर इंटरनेशनल रिलेशंस के बारे में अगर पढ़ना चाहते हैं, सो यू कैन ऑल्सो टेक द रेफरेंस ऑफ दिस बुक हाउ द पीस कीपिंग मिशन हैड बीन टेकन प्लेस एंड द कॉन्ट्रीब्यूशन ऑफ इंडिया इन यूनाइटेड नेशन पीस कीपिंग मिशन. सो यू ऑल कैन go through it. So another is this Economist Gandhi, the roots and the relevance of political economy of the Mahatma Gandhi. So isne isko Jaitirth Rao ne likha hai. So isme pura Gandhi ji's Gram Swaraj
और गांधीजी मॉडल ऑफ रूरल डेवलपमेंट इस किताब के जरिए, और उसमें क्या क्या फिलोसफी रहा इस ग्रास रूट विलेज के बारे में, तो इसमें इस सारे चीजों को लिखा गया है। तो पीएम मित्रो पार्क क्या है मैं आपको बताता हूँ। पीएम मित्रो पार्क जो है वो 60 पीएम मित्रो पार्क मतलब 5 साल के अंडर में करने वाला है, तो यूनियन गवर्नमेंट ने उसको अप्रूव किया है। ठीक है, द सेंटर हैज अप्रूव द सेटिंग अप ऑफ 7 न्यू मेगा टेक्सटाइल पार्क पीएम मित्रो पार्क अक्रॉस द कंट्री इन एन एफोर्ट टू हेल्प एक्सेलरेटिंग द ग्रोथ ऑफ टेक्सटाइल सेक्टर इन द इकोनॉमी एंड पोजिशन इंडिया स्ट्रॉन्गली ऑन द ग्लोबल टेक्सटाइल मैप। द मेगा इंटीग्रेटेड टेक्सटाइल रीजन एंड अपैरल पार्क्स पीएम मेट्रो विल बी बेस्ड ऑन द 5F। 5F विजन है उसका। ठीक है, क्या क्या है? फार्म टू फाइबर, ठीक है, खेती से फाइबर, फाइबर से फैक्ट्री, फाइबर कहाँ से जाएगा? फैक्ट्री जाएगा, फैक्ट्री टू फैशन जाएगा, फैशन टू फॉरेन, जो फैशन यहाँ बनेगा तो उसमें फॉरेन में जाएगा। व्हेन देयर इज मोर एक्सपोर्ट द मोर इनकम द मोर जीडीपी इंक्रीजेस इन इंडिया। सो दिस इज व्हाट द पार्क मित्र जो है उसको बेसिकली इट इज एसोसिएटेड विथ टेक्सटाइल। ठीक है, तो फाइबर के फाइबर इट इज एसोसिएटेड विथ फाइबर। तो क्वेश्चन ऐसे भी आ सकते हैं कि पीएम मित्र पार्क किसके ऊपर निर्धारित है, तो आप लोग बोल सकते हैं फाइबर जो कि टेक्सटाइल का है। ठीक है, और उसने गवर्नमेंट ने पूरा मतलब 4,445 करोड़ 5 साल में उसको मतलब एलोकेशन किया है। तो मैं आप सभी को कुछ एमसीक्यू लेके आया हूँ। व्हेन इज द मेंटल हेल्थ अवेयरनेस कैंपेन वीक ऑब्जर्व बाय यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर। तो ऑप्शन इज डी, October 5 to October 10, 2021। तो दिस इज द ब्रीफ डिस्क्रिप्शन अबाउट the mental health awareness campaign week. So you all can go through this, right? And Ponte de Ferro, which has collapsed recently, is situated in which country? कहाँ पे है ये? This is C, Greece में। तो इसका भी एक ये दिया गया, इसका brief description दिया है। तो मैं अगर बता दूँ को a frame iron bridge named Ponte de Ferro, also known as Ponte del Industria, located in Rome, Italy, has option C, Italy, has been completely damaged by a fire. Okay, the bridge collapsed and plunged into the river Tiber. Tiber river mein usne pura gir gaya. This bridge was opened in 1863 and connects the densely populated Oestians and Portunes region. This is one of the very few iron bridges in the city, as most of the others are made up of stone. Ye iron ka tha, to very rare hai. So what are Pandora Papers, which is seen in news recently? Kya hai wo? Option C, documents revealing undisclosed wealth and tax avoidance. ठीक है, बहुत सारे लोगों ने पूरा वेल्थ को नहीं दिखाता है और टैक्स देने में ये करता है, टैक्स को नहीं देते हैं, तो उसी का पेंडोरा पेपर से बहुत सारा लोगों का नाम आया है इस पेपर में, जो कि मतलब अपना संपत्ति और टैक्स इनकम को नहीं दिखाया और टैक्स नहीं दिया। बेसिकली बहुत सारा वेल्थ है बट टैक्स नहीं देता है, तो बाद में इस पेंडोरा पेपर्स के थ्रू बहुत सारे लिस्ट आया है। ठीक है, तो जैसे कि मैंने बोला कि जो हिडन वेल्थ है, टैक्स अवॉइडेंस, मनी लॉन्ड्रिंग बाय फेमस पर्सनैलिटीज अक्रॉस द ग्लोब, ये पूरा इंडिया में नहीं है बट अक्रॉस पूरा सारे कंट्री का है। तो हु इज द एमडी ऑफ नेशनल एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी लिमिटेड NRCL, कौन है ये? तो ऑप्शन इज ए पीएम नायर, इसमें भी दिया गया इसका डिस्क्रिप्शन। ठीक है, तो आजादी 75 न्यू अर्बन इंडिया, तो ये जो अर्बन कॉन्क्लेव जो है इसको इनिग्रेटेड कहाँ किया गया, तो उसका ये है लखनऊ में। ठीक है,
आजादी का अमृत उत्सव जो है 75 ईयर्स ऑफ इंडिपेंडेंस चल रहा है, तो उसका ये लखनऊ में हुआ। तो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी हैज इनॉग्रेटेड आजादी एट 75 ईयर्स ऑफ इंडिपेंडेंस न्यू अर्बन इंडिया एंड अर्बन कॉन्क्लेव कॉम एक्सपो एट लखनऊ। ठीक है, ड्यूरिंग द इनॉग्रल इवेंट द पीएम हैंडेड ओवर डिजिटली द कीज ऑफ प्रधानमंत्री आवास योजना, इसके तहत दिया गया इस प्रोग्राम के थ्रू। ठीक है, 75,000 बेनिफिशियरीज लोग मतलब पूरा यूपी में था। तो लोकप्रिय गोपीनाथ बरदलोई अवार्ड फॉर नेशनल इंटीग्रेशन एंड नेशनल कंट्रीब्यूशन इज अवार्डेड बाय व्हिच स्टेट। तो गोपीनाथ बरदलोई कहाँ का है? ये आसाम का है, तो डेफिनेटली आसाम। ठीक है, व्हाट इज द नेम ऑफ साइक्लोन दैट हिट ओमान एंड इज एन ऑफस्प्रिंग ऑफ साइक्लोन गुलाब। गुलाब का जो ऑफस्प्रिंग है जिसको ओमान को पूरा ये कर दिया, उसको स्ट्राइक किया, तो कहां पे है ये? ऑप्शन ए, साहिल। तो द ट्रॉपिकल साइक्लोन साहिल हैज हिट द कोस्ट ऑफ ओमान एंड हैज कॉज ह्यूमन एंड नेचुरल डैमेज इन द रीजन। बहुत सारा डैमेज किया गया। And this cyclone is an offspring of the cyclone Gulab, which had a devastating impact on the east coast of India in late September 2021. The remnant of the cyclone Gulab also with the low pressure regions over Gujarat had gained strength to form the new cyclone Sahin. So Sahin ko form kiya gaya. So dusra question hai, which organization publishes the modern list of essential medicines? तो डेफिनेटली मेडिसिन का बात किया है तो WHO आएगा। तो इसका डिस्क्रिप्शन भी दिया हुआ है, इसमें आप लोग पढ़ लीजिएगा। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड प्लीज सब्सक्राइब एंड शेयर विद योर फ्रेंड्स हु आर प्रिपेयरिंग फॉर एग्जाम्स। दिस करेंट अफेयर्स एंड GK विल डेफिनेटली हेल्प यू गो थ्रू द एग्जाम्स एंड गेट दिस सक्सेस। ऑल द बेस्ट, थैंक यू।